कार है शेवलेट भी डीजल। इसमें इशू ये है कि भाई गाड़ी जो है 80 की स्पीड से ऊपर नहीं जा रहा है और गाड़ी को जैसे ही एक्सेलरेट कर रहे हैं, गाड़ी में सीटी मारने जैसा आवाज़ आ रहा है। एक बार आप प्रॉब्लम चेक करो। और साथ ही में गाड़ी में इंजन सर्विस का लाइट भी आ रहा है। ये तो कंफर्म है कि भाई प्रॉब्लम गाड़ी के टर्बो चार्जर के पाइपलाइन में ही है। कहीं न कहीं टर्बो का कोई पाइप फटा है, इसी रीज़न से ये सीटी मार रहा है। तो चलो एक बार चेक करते हैं गाड़ी को आइडल कंडीशन पे ऑन करके। आइडल कंडीशन पे इंजन का साउंड एकदम परफेक्ट है, इसमें कोई सा भी अजीब-सा आवाज़ नहीं आ रहा है। लेकिन भाई इसमें जो पाइप फटा हुआ है वो मिल चुका है। जो गाड़ी के इंटरकूलर को कार के थ्रॉटल बॉडी से जो कनेक्ट करता है, वो वाला पाइप भाई इसका फट चुका है। आप चेक करो इसका कंडीशन कितना ज़्यादा खराब हो चुका है और यहीं से ही गाड़ी का जो टर्बो बूस्ट है वो लीक हो रहा है और इसी रीज़न से गाड़ी जब चल रहा है तो भाई सीटी मारने वाला आवाज़ आ रहा है। तो चलो फटाफट से इसमें नया पाइप फिट करवाते हैं, फिर लेते हैं गाड़ी का टेस्ट ड्राइव और देखते हैं कि भाई क्या कंडीशन है। सो गाइस फाइनली कार का जो पिकअप प्रॉब्लम था और जो सीटी मारने का आवाज़ आ रहा था वो एकदम सॉल्व हो चुका है। गाड़ी में कोई भी इशू नहीं है। सो गाइस ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए लाइक और फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना।